अरे अपनी औकात भूल जाऊं, इतना अमीर नहीं हूं मैं, और तुम जैसे लोग मुझे मेरी औकात दिखाएं। बेटा इतना गरीब भी नहीं हूं मैं। ए चांद, तुझे उन तारों से बेहद मोहब्बत है, मैं जानता हूँ। आसमान ही तेरा घर है, मैं मानता हूँ। पर मेरे महबूब से ये वादा कर चुका हूँ, तुझे उसकी हथेली पर सजाने का दावा कर चुका हूँ। पहले भी कई कसमें वादे खाए हैं, जिन्हें धीरे धीरे पूरा करूंगा। मुकद्दर में बेशक कांटों भरी जिंदगी हो, पर अब तेरे साथ ही मरूंगा। पढ़ा लिखा ना सही मैं, पर उनकी आंखें पढ़ना बाखूबी जानता हूँ। शायद रब दिखता है उनकी आंखों में हमें, या फिर रब को उनका चेहरा मानता हूँ। या चांद, तुझे उन तारों से बेहद मोहब्बत है, मैं जानता हूँ। सिर्फ मोहब्बत ही नहीं उनसे, वो हमारी सांसें, धड़कन, तिनका तिनका बन गई। सिर्फ मोहब्बत ही नहीं उनसे, वो हमारी सांसें, धड़कन, तिनका तिनका बन गई। हमारी आदत, जरूरत, जान, जिंदगी, फलाना ढिमका बन गई। हमारे हर सांस लेने पर वो हमारे रोम रोम से घूम कर आती है। जिस तरह से सांस लेते हम, हमारे हर सांस लेने पर वो हमारे रोम रोम से घूम कर आती हैं। इसलिए सिगरेट नहीं पीते हम, क्योंकि सुना है सिगरेट से जान चली जाती है। यारों के बिना पीने को कहे कोई तो शायद पी लेंगे हम, पर उनके बिना जीने को कहे कोई तो मौत का रास्ता अच्छा है। लाख झूठ बोले हों बेशक, पर प्यार करता हूँ और वास्ता ही सच्चा है। औरों की कहानियों की तरह ना तो तुम्हारे होंठ गुलाब की पंखुड़ी है, ना तो तुम्हारी अदाओं में कोई शरारा है। औरों की कहानियों की तरह ना तो तुम्हारे होंठ गुलाब की पंखुड़ी है, ना तो तुम्हारी अदाओं में कोई शरारा है। तुम तो कुदरत की बनाई हुई एक सोवर सी लड़की हो, जिसको जमीन पर सिर्फ मेरे लिए उतारा है। आखिरी लाइन पढ़ना चाहूंगा कि हवाएं सुहानी लगती हैं, हवाएं सुहानी लगती हैं, उनकी बातें रूहानी लगती हैं। फिजाओं में कुछ जानी पहचानी खुशबू जान पड़ती है, तेरी सांसों की रवानी लगती है। और कहते हैं नाम लूंगा तो बदनाम हो जाएगी, कहते हैं नाम लूंगा तो बदनाम हो जाओगी तुम, पर सच कहूं तो हर खूबसूरत मंजर में हमें शिवानी लगती है। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी जो नजरें मेरा रास्ता देखा करती थी, मुझे ही देखकर जीती मरती थी, आज वही नजरें किसी और की नजरों में देखकर प्यार का इजहार कर रही हैं। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी जो जिस्म मेरी बाहों में आने को तरसता था, मेरे ज़रा से डांट देने पर उसकी आंखों से बादल सा बरसता था, आज वही जिस्म किसी और की बाहों में है, और आज भी मैं उसे भूला नहीं हूँ, क्योंकि आज भी वो चेहरा मेरी निगाहों में है। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी तुम मुझ में अपनी बाहें डालकर मेरी बाइक की पिछली सीट पर बैठा करती थी, मेरे कंधे पर तुम्हारा सर होता था, और तेज़ हवाएं तुम्हारी जुल्फ़ों को छूकर गुजरती थी। पर न जाने क्यों आज हवाओं की बजाय तुमने अपना रुख मोड़ लिया। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी जो आवाज़ मुझे जगाने, हंसाने और मनाने के लिए निकलती थी, हाँ मुझे ये भी याद है कि तुम ही मुझे मनाती थी, चाहे मेरी गलती थी। आज वही आवाज़ किसी और को सताने के लिए निकलती है। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी जिन पलकों का सवेरा तब तक नहीं होता था जब तक वो हमारा दीदार न करती थी, कहीं उसकी ज़रा सी नादानियों से तंग आकर मैं उसे छोड़ ना दूँ, इस बात को लेकर हर पल डरती थी। आज उसकी हर सुबह की वजह सूरज की कुछ किरणें और किसी और शख्स का चेहरा बन गया है। तो क्या वो इश्क था? तेरे ऑनलाइन होने पर भी, तेरे जवाब ना देने पर ये समझ कि मैं पल पल मर रहा था, कहीं तो किसी और की तो नहीं होने जा रही थी, इस बात को लेकर हर पल डर रहा था। आंखें आंसू बहा रही थी और मैं दिल को बहलाने का काम कर रहा था, ये इश्क था। अब दिल महफिलों से डरने लग गया है, आंखें किसी और से मिलने से पहले पीछे हटती हैं। अब दिल महफिलों से डरने लग गया है, आंखें किसी और से मिलने से पहले ही पीछे हटती हैं। खुदा तुझे भी एक दिन ऐसा दिखाए, क्योंकि तुझे भी तो पता चले कि भीगे हुए तकिए पर रात कैसे कटती है। कैसे छुप छुप कर रोया जाता है, कैसे पलकों के साथ साथ हाथों को भी भिगोया जाता है। तुझसे इतना प्यार करते हुए भी तुझे तड़पाने के बारे में सोचकर आंखें भर तो आती हैं, लेकिन मैं भी क्या करूं, जहां इतनी मोहब्बत होती है वहां हद से ज़्यादा नफरत हो ही जाती है। एक देखा कि रास्तों में बेशक कितनी भी दूरी रही थी, पर हर पल तू मेरे लिए ज़रूरी रही थी। रास्तों में बेशक कितनी भी दूरी रही थी, पर हर पल तू मेरे लिए ज़रूरी रही थी। आज तक एक सवाल जहन से जाता नहीं मेरे, खुद छोड़ा था तूने और मजबूरी रही। शुक्रिया। एक शेर देखे कि आंसुओं से भरा एक जाम मिलेगा तुम्हें, मुझसंग बेवफाई का अंजाम मिलेगा तुम्हें। आंसुओं से भरा एक जाम मिलेगा तुम्हें, मुझसंग बेवफाई का अंजाम मिलेगा तुम्हें। वजह क्या है, सजा क्या दूं पता नहीं, पर इनाम के हकदार हो, इनाम मिलेगा तुम्हें। शुक्रिया।
एक नज्म पर आता हूँ, फिर अपनी जगह लेता हूँ कि जिस दिन सजना संवरना अपनी शादी के लिए, कोई कसर मत छोड़ना मेरी बर्बादी के लिए। जिस दिन सजना संवरना अपनी शादी के लिए, कोई कसर मत छोड़ना मेरी बर्बादी के लिए। बस मेरे दिल को रिहा कर देना अपने सीने से, तुम बेचारा कब से तड़प रहा है आज़ादी के लिए। तुम्हारी चूड़ियाँ खनखनाएंगी जब, मेरा नाम गुनगुनाएंगी जब, उसकी आवाज़ अपने शौहर से छुपा लेना, वरना ज़िंदगी तन्हा ही बिता लेना। या फिर कर सको तो कर देना खामोश अपने पैरों की पायल को, कि मेरे नाम का शोर फिर कभी मचा लेना। तुम्हारे माथे का टीका बेशक तुम्हारी शान रहेगा, रौनक देख चेहरे की हर शख्स हैरान रहेगा, पर अपने अंदर के इंसान को भी क्या छुपा सकोगी तुम, जो सिर्फ मुझे देखने के लिए ही परेशान रहेगा। माना शुरुआती दौर तुम्हें अच्छा लगेगा, नए रिश्ते बनेंगे, हर शख्स सच्चा लगेगा। मेरी मोहब्बत को भी अपने दिल से मिटा दोगी तुम, अपना सब कुछ अपने शौहर पर लुटा दोगी तुम, पर एक रात मेरा नाम तुम्हारी जुबान पर आएगा, तुम देखना मेरी जान सब कुछ बता दोगी तुम। यहाँ तक कि ये सब भी बता दोगी, और तो और वो सब भी बता दोगी कि इस शादी से तुम्हें ही कोई एतराज़ नहीं था, तुम्हारी ही गलती थी सारी, मैं दगाबाज नहीं था। तुम्हारी ही गलती थी सारी, मैं दगाबाज नहीं था। इस नज़्म को सुनकर अगर इरादा बदले तुम्हारा, खुद से किया हर वादा बदले तुम्हारा, तो मैं पीछे के दरवाजे पर इंतज़ार तुम्हारा करूँगा। तुम बस समझ जाना, मैं बस आंखों से इशारा करूँगा। और इतने पर भी अगर मुझ पर एतबार नहीं है, सिर्फ एक बार कह दो कि मुझसे प्यार नहीं है, तो मैं दोबारा कभी तुम्हें सताऊँगा नहीं, तोड़ दूँगा हर नाता उस खुदा से, उसकी दहलीज पर भी कभी जाऊँगा नहीं। मुझे सुनने वाले मुकर्रर कहते रहें बेशक लाख, तुम्हारी कसम मैं इस नज़्म को दोबारा सुनाऊंगा नहीं। बहुत शुक्रिया। और धीरे धीरे ख़त्म कर दूँगा हंसना बोलना और खुद को भी, इस तरह की सोच भी नहीं सकती, इस तरह भी खुद को मार सकती। आज हवाओं में कुछ अलग सी बात नजर आती है, मैं जब चांद को देखता हूँ मुझे वो रात नजर आती है, फिर पाना चाहता हूँ तुम्हें ज़िंदगी भर के, क्या करूं तुम्हारे बाप को मेरी जात नजर आती है। तुम्हारी जुल्फें आंखों पर आती हुई अच्छी नहीं लगती, इन्हें हाथों से हटा दूं तो। एक बात ख्वाबों में बोला करता था अक्सर, इजाज़त दो तो बता दूं तो। और आसमान में क्या देखते हो चांद को जाकर, आसमान में क्या देखते हो चांद को जाकर, तुम कहो तो तुम्हें आईने में दिखा दूंगा। मेरी किस्मत में तेरा प्यार ना सही, मैं तेरे दिए हुए दर्द के साथ भी अपनी ज़िंदगी गुजार सकता हूँ। ये पर्वत, ये वादियाँ, ये आसमान सभी सुन लेंगे तेरे नाम को, मैं इतनी जोर से तुझे पुकार सकता हूँ। और धीरे धीरे ख़त्म कर दूँगा हंसना बोलना और खुद को भी, इस तरह की सोच भी नहीं सकती, इस तरह भी सोच। मैं रेलगाड़ी के तीसरे डब्बे में सातवीं खिड़की पर बैठकर बाहर झाँकते हुए मेरे साथ चल रही उन दोनों पटरियों को बहुत देर से ताक रहे थे। और वो चांद जिसने पूरे सफ़र में मेरे साथ छुपन छुपाई का खेल खेला, कभी बादलों के पीछे छिप रहा था, कभी उन्हीं के पीछे से झांक रहा था। देखते ही देखते मैं उस सोच की इतनी गहराई में उतर चुका था कि अब वो दो पटरियाँ मुझे साथ चल रहे दो हमसफ़र की तरह लग रही थी, और उनकी ज़िंदगी भी ज़िंदगी के पूरे एक सफ़र की तरह लग रही थी। जिस सफ़र में उन्होंने साथ जीने मरने की कस्में खाई हों, कभी अलग ना होने के वादे किए हों, और जो कभी अलग होने का ख्याल भी मन में आया तो अचानक याद आए कि इतनी बड़ी रेलगाड़ी हमारे अलग होने से पलट जाएगी, और साथ ही बर्बाद होंगी उसमें बैठी कई ज़िंदगियाँ। तो यानी कि कई ज़िंदगियों को, कई जिम्मेदारियों को अपने कंधे पर उठाकर एक साथ चल रहे उन दो हमसफ़र के ही एक फैसले पर टिकी है कई लोगों की ज़िंदगी। जैसे जैसे मेरा सफ़र बीत रहा था, मेरी सोच भी उतनी ही गहराई पकड़ रही थी। ये ख्यालों की ज़िंदगी एक अजगर